हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? तो यहाँ पर देखिए हमारे सामने एक देख पा रहे हैं, एक सीलिंग फ़ैन रखा हुआ है। देखिए इसका जो ब्रांड है ये वीडियोकॉन ब्रांड की सीलिंग फ़ैन है। तो देखिए यहाँ पर मैं आप लोगों को यहाँ पर देखिए सीरीज़ में सप्लाई देके आप लोगों को दिखाता हूँ कि ये फ़ैन हमारा वर्क कर रहा है या फिर नहीं। तो देखिए यहाँ पर हमारा सीरीज स्पार्किंग हो रहा है, लेकिन हमारा जो फ़ैन है वो हमारा घूम नहीं रहा है। तो देखिए यहाँ पर तो ऐसे जो प्रॉब्लम आता है तो हमारा फ़ैन, कई बार ऐसा होता है फ़ैन की जो हमारा बियरिंग वो जाम होता है। कई बार ऐसा होता है वो जिसका जो वाइंडिंग है वो हमारा कैपेसिटर की लाइन या फिर मेन जो लाइन है वो हमारा ब्रेक हो जाता है। तो हम चेक करेंगे पहले कौन सी प्रॉब्लम है, तो इसको हम पहले टेस्ट कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर पहले हम यहाँ पे कैपेसिटर को डिस्चार्ज कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर कैपेसिटर को मैंने डिस्चार्ज कर लिया। अब यहाँ पर पहले हम क्या करेंगे, यहाँ से कैपेसिटर को यहाँ से निकालेंगे। देखिए पहले अब यहाँ पर देखिए ये वाला जो हमारा मेन है, और तो हम यहाँ पर हमारा जो सीलिंग फैन से बाहर निकला हुआ हमारा 3 पॉइंट है। तो हम इन यहाँ पर तीनों पॉइंट को हम यहाँ पे अच्छे से चेक करेंगे। इसमें हमारा सीरीज़ लाइन्स की मदद से हम इसको चेक करेंगे। तो देखिए यहाँ पर सीरीज़ बल्ब आप देख सकते हैं। तो इसको आप लोगों को लाइन को चेक करके दिखाता हूँ आप लोगों को। देखिए यहाँ पर ये वाला हमारा रेड है जो हमारा मेन है। तो यहाँ पर हम देखिए यहाँ पर हमारा सीरीज़ बल्ब ग्लो कर रहा है, लेकिन ये वाला जो हमारा ये लाइन सही है तो इसमें हमारा ग्लो करना चाहिए। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो ब्लैक वाले जो पॉइंट है हमारा, जो ब्लैक वायर है यहाँ पर देखिए इसमें हमारा देखिए कनेक्शन नहीं आ रहा है। देखिए यहाँ पर तो इसका मतलब देखिए यहाँ पर जो हमारा ब्लैक वाला वायर आप देख सकते हैं बिल्कुल, ये देखिए ब्लू वाला में हमारा सीरीज ग्लो कर रहा है, लेकिन ब्लैक वाला में ग्लो नहीं कर रहा है। तो इसका मतलब ये वाला जो ब्लैक वाले वायर में हमारा कोई मतलब ये वाला जो वायर है ये हमारा ब्रेक होगा। तो हम यहाँ पर पहले ये वाले जो कनेक्टर है इसको हम जैक जो है इसको हम पहले निकाल लेते हैं। अब यहाँ पर आप देखिए जितने सारे स्क्रू लगा हुआ है इन सारे को निकालना नहीं पड़ेगा आपको। यहाँ पर देखिए ये वाला 3 स्क्रू को आप निकाल सकते हैं। ये जो तीनों स्क्रू है ये हमारा मेन बॉडी की स्क्रू होता है। तो यहाँ पर इन 3 स्क्रू को पहले हम निकालेंगे। अब देखिए यहाँ पर सारे स्क्रू को मैंने यहाँ 3 स्क्रू को मतलब यहाँ पे ओपन कर लिया। आप देखिए यहाँ पर इसको मैं यहाँ पे ओपन करने वाला। देखिए यहाँ पर फैन को यहाँ पर मैं थोड़ा सा यहाँ पे हाथों से डंडा लगाऊंगा। यहाँ पर जंग लग जाता है, इसके कारण से इसको खुलने में थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है। अब देखिए यहाँ पर ये वाले जो है इसको पहले हम यहाँ से बाहर ऊपर से निकलना पड़ेगा। तो चलिए इस वाले वायर को भी हम यहाँ से ऊपर में निकल लेते हैं। ये तो यहाँ पर जो आपका जो वायर है ऐसे हमारा कट जाएगा।
अभी यहाँ पर हमने तीनों वायर को ऊपर से बाहर निकाल लिया। अब देखिए यहाँ पर मैं इसको ओपन करूँगा। देखिए यहाँ पर अब यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें आप लोगों को अच्छे से दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर, तो यहाँ पर इसका जो कनेक्शन लगा हुआ है ब्लैक वायर को हम चेक करेंगे। इसमें सारा प्रॉब्लम है। तो हमारा ब्लैक वाली जो है वायर है, ये हमारा ब्लैक वाली वायर है। तो इसमें से हमारा कनेक्शन नहीं आ रहा था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर हमारा जलने के निशान दिख पा रहे हैं आप यहाँ पर, मतलब इसमें हमारा शॉर्टिंग हुआ था। तो हम अभी यहाँ पर सीरीज लैम्प की वजह से हम टेस्ट करेंगे। इसमें हमारा देखिए ये वाले जो ब्लैक वायर है ये सही है या फिर ख़राब है, इसको हमको पहले टेस्ट करना पड़ेगा। तो हम यहाँ से थोड़ा सा खुर्च लेंगे, हम इसमें हम टेस्ट करेंगे लैम्प की वजह से। ब्लैक वाली वायर पहले हम टेस्ट कर लेंगे, यहाँ पर हमारा लाइन आ रहा है या फिर नहीं। तो देखिए यहाँ पर हमारा लाइन आ रहा है, इसका मतलब हमारा जो यहाँ पर प्रॉब्लम होगा। तो हम ब्लैक वायर को यहाँ पे साइड में कर देते हैं। तो यहाँ पर जो पूरे स्टार्टर को हमको बाहर निकालना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर हमको चेक करना पड़ेगा यहाँ पर हमारा शॉर्टिंग हुआ, तो कहाँ पर हमारा जो वाइंडिंग हुआ, हमारा ब्रेक हुआ, इसको हमको चेक करना पड़ेगा। चेक करके आप लोग को दिखाऊंगा। तो आप देखिए यहाँ पर इस कॉइल को, ये ऑयल जो स्टार्टर है इसको निकालना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर जो कहाँ पर शॉर्टिंग है, तो मतलब कहाँ पे हमारा ओपन हुआ कॉइल, इसको हमको चेक करना पड़ेगा। तो यहाँ पर ये वाली जो रिंग को इसमें बाहर निकाल लिया। अब देखिए यहाँ पर इसमें यहाँ पर बाहर निकालना पड़ेगा। तो हम यहाँ पर देखिए हथौड़ी की मदद से हम पतला सा हम डंडा लगाएंगे, इसके बाद हम इसको निकाल लेंगे। तो यहाँ पर इसमें बहुत ज़्यादा जंग है, तो इसको बाहर कर देते हैं। यहाँ पर मैंने इसको क्लीन करके फिर से यहाँ पे लेके आया। तो अब देखिए यहाँ पर इसको मुझे निकालना पड़ेगा। देखिए यहाँ पर निकलना चाहिए। तो देखिए यहाँ से हमारा निकल चुका है। अब इसको हम यहाँ पे साइड में रख देते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो प्रॉब्लम है वो हमारा आर्मेचर की प्रॉब्लम है। तो अब यहाँ पर अच्छे से मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखाऊंगा। देखिए यहाँ पर ये वाले जो ब्लैक पॉइंट वो हमारा कहाँ था, पहले यहाँ पर था। तो अब यहाँ पर हमारा ब्लैक वाली जो पॉइंट वो हमारा नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पर हम देखेंगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर हमारा शॉर्टिंग हुआ है। देखिए यहाँ पर मतलब यहाँ पे शॉर्ट हुआ है, इसके बाद यहाँ से हमारा जो कॉइल की लाइन है वो हमारा ओपन हो, तो इसके कारण से यहाँ पर हमारा कनेक्शन जो है वो हमारा नहीं मिल रहा है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, ये वाली जो कनेक्शन है इसको हम पहले चेक करके इसमें बाहर करेंगे। कहाँ पे ये हमारा रिमूव हुआ है, इसको हम पहले चेक करना पड़ेगा। तो इसके लिए हम पहले यहाँ पे सीरीज लैंप मदद से हम टेस्ट करेंगे। तो ये वाली जो पॉइंट है,
तो यहाँ पर आप लोगों को मैं एक चीज़ दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर हमारा शूटिंग होता है। तो हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर इसको छोड़ के इस वाले जो साइड है इसको हम छोड़ के कहाँ पे हम टेस्ट करेंगे। देखिए यहाँ पर हम थोड़ा सा यहाँ पे देखिए चिमटी की मदद से मैं यहाँ पे देखिए थोड़ा सा हम यहाँ पे वायर को यहाँ पे छील लिया। देखिए यहाँ पर तो हम क्या करेंगे, पहले ये हमारा जो रेड वायर था है, हम इससे हम यहाँ पे सीरीज़ की मदद से हम टेस्ट करेंगे यहाँ पर हमारा लाइन आ रहा है या फिर नहीं। तो यहाँ पर हमारा सीरीज़ लैंप है, इनको मैं यहाँ पे दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर हमारा सीरीज़ लैंप है। आपको यहाँ पे सीरीज़ लैंप दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर तो हम यहाँ पे रेड वायर से हम यहाँ पे एक वायर को टर्मिनल में हम एक वायर देंगे सीरीज़ में हम। दूसरे जो है यहाँ पर जो मैं इसमें छिरा था यहाँ पर वायर को देखिए यहाँ पर देखिए यहाँ पर हमारा लाइन आ रहा था। देखिए यहाँ पर हमारा लैंप ग्लो कर रहा है, लेकिन आप यहाँ पर इसमें आ रहा है तो हम इसमें हम चेक करेंगे यहाँ पर आ रहा है या फिर नहीं। तो इसको हम पहले यहाँ पे थोड़ा सा छीलना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर जो इंसुलेट लगा होता है। तो हम यहाँ पे थोड़ा सा हम यहाँ पे क्रॉस करेंगे यहाँ पर। हम इसमें टेस्ट करेंगे। अब देखिए यहाँ पर इसमें हमारा लाइन आ रहा है, इसमें भी देखिए यहाँ पर इसमें भी हमारा लाइन आ रहा है। देखिए तो आप देखिए यहाँ पर हमारा जो कनेक्शन है यहाँ तक आ रहा है। तो हम देखेंगे यहाँ पर जो कोयल की जो टर्मिनल हुआ कहाँ पे लगा था लेग जो है वो हमारा कौन से बंडल में कि हमारा ये वाला कोयल की जो टर्मिनल है वो आया। तो इसको हम पहले यहाँ से बाहर निकाल लेते हैं जो पॉइंट है। तो देखिए यहाँ पर ये वाली कोयल की बंडली से ये वाला जो टर्मिनल है ये गया। देखिए यहाँ पर तो यहाँ पर आप लोगों को एक चीज़ मैं आपको बता दूँ। देखिए यहाँ पर जो हमारा रेड वायर से हमारा यहाँ तो क्या हमारा कनेक्शन आ रहा है। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर तो आपको यहाँ पे देखना ये वाले जो हमारा रेड वायर का कनेक्शन ये कहाँ पर था। ये देखिए यहाँ पर हमारा जो रेड वाले कनेक्शन की इस बंडल के यहाँ पर कनेक्शन है। तो हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर तो यहाँ पर हमारा इसमें प्रॉब्लम हुआ। तो हम क्या करेंगे यहाँ पर देखिए तो ये वाली बंडल तो हम यहाँ पे देखिए इसमें से हम यहाँ पे देखिए अच्छे से छील के यहाँ से सोल्डिंग करके हम एक वायर यहाँ से बाहर निकालेंगे। तो हम इसमें हम यहाँ पे सेट कर देंगे। तो इसमें लगा के आप लोगों को दिखाता हूँ यहाँ पर हमारा फैन वो हमारा रोटेट कर रहा है या फिर नहीं। तो आप लोगों को दिखाऊंगा यहाँ पर हमारा रोटेट करता है या फिर नहीं। तो इसमें से हम सोल्डिंग करके एक वायर को हम बाहर निकाल लेंगे। तो यहाँ पर मैंने टोटल इसको साफ़ कर लिया। तो यहाँ पर मैं इसमें सोल्डिंग करने वाला हूँ। तो आप देखिए यहाँ पर ये जो आर्मेचर मैंने इसको फिटिंग किया था तो मैं इसको लगाया। इसके बाद देखिए इसको ये फ़ैन हमारा घूम नहीं रहा है। तो हम यहाँ पे कनेक्शन देने के बाद फिर भी हमारा फ़ैन क्यों घूम नहीं रहा है। तो इसके बारे में देखिए मैंने इसको बहुत जानने की कोशिश करने के बाद देखिए यहाँ पर जो प्रॉब्लम मिला तो आप लोग को मैं दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिए यहाँ पर जो सीरीज़ बल्ब आप देख पा रहे हैं ये सीरीज़ बल्ब हमारा फुल्ली ग्लो कर रहा है। आप देखिए यहाँ पर देखिए यहाँ पर तो फुल ग्लो कर रहा है। देखिए यहाँ पर आप लोगों को मैं फिर से अच्छे से दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर जो बल्ब है आप लोगों को दिखाता हूँ। देखिए आप देखिए यहाँ पर फुल हमारा जो बल्ब है वो ग्लो कर रहा है। और यहाँ से जो हमारा चारों तरफ से हमारा जो मैग्नेट होता है ये मैग्नेट भी नहीं बन रहा है। तो आपको भी यहाँ पे मैं दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर इस टाइप से आपको चेक करना है। यहाँ पर देखिए एक मेटल रख के मतलब स्क्रूड्राइवर की मदद से आपको चेक करना है यहाँ पर मैग्नेट बन रहा है या फिर नहीं। तो यहाँ पर हमारा मैग्नेट नहीं बन रहा है। तो इसका मतलब मैग्नेट नहीं बन रहा है तो हमारा फ़ैन रोटेट नहीं करेगा। तो इसमें मैग्नेट ना बनने की जो कारण है आप लोगों को मैं दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिए ये वाले जो कॉइल आप देख सकते हैं ये हमारा जल गया, जल के आपस में वो हमारा शॉर्ट हो गया। तो इसके कारण से यहाँ पर हमारा मैग्नेट नहीं बन रहा है।
तो आप यहाँ पर जो वाइंडिंग है इसको रिप्लेस करके आप इसको रिपेयर कर सकते हैं। तो इसको हम रिप्लेस नहीं करेंगे, तो आप इसको रिपेयर कर सकते हो। तो आप इसको रिप्लेस करके आप ये वाला जो वाइंडिंग है फिर से आप इसको वाइंडिंग करके इसको रिपेयर कर सकते हैं। तो चलिए आज के लिए इतना, मिलते हैं अगले वीडियो में।